से मरी खूबसूरती के लिहाज से यूं तो पुरकशिश है, मगर सफारी ट्रेन का सफर सियाहों की सेहत में मजीद इजाफे का सबब बन जाता है। उस्मान की रिपोर्ट देखते हैं। मरी अपनी खूबसूरती के लिहाज से यूं तो पुरकशिश है। महकमा सियाहत हुकूमत पंजाब ने कश्मीर पॉइंट में जर्मनी से बरामद होने वाली सफारी ट्रेन सयाहों को मजीद सियाहत से लुत्फानंदोज होने के लिए 2010 में चलाई। मुल्क भर से आने वाले सयाह इसकी सैर करते हैं। सफारी ट्रेन गवर्नमेंट हाउस का चक्कर लगाने के बाद पहुंचती है। इसका दौरानिया 20 मिनट है। इस ट्रेन में सफ़र किया है। मरी की ये ट्रेन है और 300 इसका टिकट है, ठीक है। और आवाम को जो है वो बेवकूफ़ बनाया जा रहा है भरपूर तरीके से। और ये 20 मिनट का ट्रिप था। ऐसे तो हम पैदल भी जा सकते थे। 4 लोग बैठे हैं और 1200 रुपये हमारे लग गए इसमें। ट्रेन में सफ़र करने वाले सयाह कश्मीर, हज़ारा, गलियात की वादियों के दिलमोह लेने वाले मनाजिर से लुत्फानंदोज होते हैं। ट्रेन का जो ये सफ़र है ना, ये तो बहुत ही इसमें एंजॉय किया है, मज़ा आया है और अच्छे पॉइंट हैं और बड़ा दिल खुश हुआ है। अपना एक हमारे पाकिस्तान में इतना बड़ा एक पॉइंट है। ट्रेन की सैर सयाहों को किसी तिलसिमाती दुनिया में ले जाती है, जो दुनिया के भूल भुलैयों से दूर सुकून की वादियों में गुम हो जाते हैं। ट्रेन का ये सफ़र न सिर्फ सयाहों के लिए इंतहाई मशहूर कुन है, बल्कि बेहद सयाहती मकामात का बाइस भी है। सरदार उस्मान मानी, नुमाइंदा चैनल 5, मरी।